नमस्कार, मैं ऋचा भाटी आप सभी का स्वागत करती हूँ आरोग्य में। दोस्तों, आज सुबह जब मैं ऑफिस आ रही थी तो एक जगह मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी हुई देखी जिसमें लिखा था, सौंदर्य का मतलब स्वास्थ्य नहीं बल्कि स्वास्थ्य का मतलब सौंदर्य जरूर है। वाकई बात में तो दम है। अगर आप भी इस बात से सहमत हैं और स्वस्थ रहना यानी कि जीवन की वास्तविक सौंदर्य पाना चाहते हैं तो यकीन मानिए हमारा ये प्रोग्राम आपके लिए ही है, जहां रोजाना आपको सेहतमंद बनाने के लिए हम वैद्य जी से वार्तालाप करते हैं। तो चलिए आज के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं हरिद्वार कनखल के जाने माने वैद्य दीपक कुमार जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में। तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आपके ही एक पेशेंट के साथ जिन्होंने आपसे पाया आदर्श उपचार। मेरा नाम सविता गुप्ता है, मैं गाजियाबाद से हूँ। मेरे को 6 महीने से खांसी थी। मैंने डॉक्टरों को दिखाया तो वो दवाइयाँ देते रहे, मेरे को कोई आराम नहीं हुआ। उसके बाद उन्होंने मेरे को इन्हेलर लेने को कहा। वो मैं एक सुबह लेती थी तो शाम तक पूरा काम करती थी, फिर रात को लेती थी जब सुबह पकड़ती थी। उसके बाद मैंने टीवी पे डॉक्टर दीपक जी का प्रोग्राम देखा। उन्होंने एक खांसी की दवाई बताई, वो दवाई मैंने घर में तैयार की। तब जब से मैंने वो दवाई ली तो एक दिन में ही मेरे को उस दवाई ने इंजेक्शन का काम किया। जब से मैं पूरा सीजन हो गया ना, मैं कुछ भी ऐसा ठंडा खट्टा नहीं लेती थी। उसके बाद मैं सब चीज लेने लगी हूँ। आज मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। गाजियाबाद से सविता गुप्ता जी, जिनको बहुत पुरानी खांसी थी और इन्हेलर्स भी यूज़ करती थी। और एक बार मुझे याद है कि आपने एक एपिसोड में बताया था जो इन्हेलर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं साइड इफ़ेक्ट करते हैं। तो जब ये आपके पास पहुंचे, आपने इनको क्या ट्रीटमेंट दिया और किस तरह से आपके पास आए? कई बार हमारे शरीर का प्रतिरोधक तंत्र इतना वीक पड़ जाता है कि कुछ बीमारियां इतनी उभर जाती हैं, वह जब तक ठीक नहीं होती जब तक हमारा प्रतिरोधक तंत्र ठीक ना हो। प्रतिरोधक तंत्र यानी कि बीमारियों से लड़ने की क्षमता। इनके साथ भी यही दिक्कत थी। इन्हेलर काफ़ी समय इन्होंने लिया, खांसी इनको काफ़ी रहती थी, इनकी इम्यूनिटी पावर काफ़ी डाउन थी और इनको श्वास तक की दिक्कत थी। श्वास इनका चलने में फूलता भी था और बैठे बैठे भी कई बार बहुत ज़्यादा जब खांसती तो सांस फूलता था। इनकी श्वास नली में इन्फेक्शन था और तमक श्वास में सर्वदा श्लेष्म वृद्धि पहचान, वात दोष की अधिकता क्षुद्र श्वास में जान, अन्न श्वास दोनों नली और सलील के स्रोत रुक जाते हैं सर्वदा कफादिचत होत। कफ जब बहुत बढ़ जाता है तब ये दिक्कत बन जाती है। और आयुर्वेद में कुछ दवाई ऐसी हैं जो अपना चमत्कार दिखाती हैं। उनमें से एक दवा है स्वर्ण योग श्वासकाश चिंतामणि। और श्वासकाश चिंतामणि श्वास हो, वैसे तो कहते हैं कि दमादम के साथ जाता है, लेकिन मैंने बहुत पेशेंट इसके ठीक होते देखे हैं। श्वासकाश चिंतामणि लंग्स के लिए, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत अच्छी दवा है। श्वासकाश चिंतामणि रस इकरत्ती है श्रेष्ठ, दधि भव यानी कि मक्खन, दधि भव सीपज भस्म सह, सीपज यानी कि मुक्ता शुक्ति भस्म, मिलता लाभ यथेष्ट। मैं श्वासकाश चिंतामणि, मुक्ता शुक्ति और सीतोपलादी, इन तीनों का कॉम्बिनेशन इनको मैंने दिया। 10 ग्राम सीतोपलादी, 1 ग्राम श्वासकाश चिंतामणि और 1 ग्राम मुक्ता शुक्ति, इनको मिला करके 10 पुड़िया बनाई और दिन में 2 बार शहद के साथ या मक्खन के साथ प्रयोग करने से श्वास में, काश में बहुत लाभ मिलता है। और हम एक दवा बनाते हैं फागुन और आषाढ़ की पूर्णमासी में अपामार को संधान करके, श्वशांतकवटी श्वास रोग में अचूक कार्य करती है, बहुत अच्छा कार्य करती है। श्वशांतकवटी लाभ कर गोली 2 से 3, कुसुमासव अनुपान से श्वास रोग प्रक्षीण। शहद या गर्म पानी के सेवन से इसका सेवन बहुत लाभ देता है। और यदि हम इसको कनकासव, कनका यानी कि कनक, कनक धतूरा, धतूरे को बोलते हैं कनक, इसके द्वारा ये निर्मित है कनकासव, आयुर्वेद का बहुत ही प्रसिद्ध आसव है।
श्वशांतकवटी लाभ कर, जब वृद्धिगंत श्वास, कन का सव से सर्वदा, होता रोग का नाश। इसको यदि कन का सव के साथ सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है। और इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए ब्राह्मी चाय मैं अक्सर लोगों को प्रयोग में देता हूँ। ब्राह्मी चाय और काले बासे की चटनी है व्रत वासावले, 1 चम्मच वासावले और 1 चम्मच ब्राह्मी चाय मैं लोगों को अक्सर कहता हूँ दूध में, चाय में या पानी में पका करके इसका सेवन करें तो हमको बहुत लाभ मिलता है। इसके लिए इतना कहा भी है, ब्राह्मी चाय शहद संग अगर करे उपयोग, दूर आपकी होएगी श्वास कास के रोग। इन्होंने इसको सेवन किया और भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल स्वस्थ है। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है आरोग्य में। और वैद्य जी, आइए देखते हैं कौन से आपके पेशेंट हैं जिनसे हमारी टीम ने बात की। जी, मेरा नाम शशि है। मैं हरिद्वार के शिवालिक नगर में रहती हूँ और मैं काफ़ी दिन से बीमार चल रही थी। मेरा पेट में बहुत दर्द रहा, गैस बहुत ज़्यादा बने ही, देहरादून तक दिखाया ही लेकिन कहीं आराम ना मिला मुझे। अब मुझे किसी ने बताया कि दीपक वैद्य जी के यहाँ दिखाओ, उससे आराम हो जाएगा। तो मैंने उनकी 20 दिन दवाई खाई है, मुझे आराम है। मेरा पेट का दर्द भी ठीक है, गैस बननी बंद हो गई और मैं वैद्य जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कहती हूँ। शिवालिक नगर से शशि जी, जिनको गैस बहुत ज़्यादा रहती थी, बहुत सारी पेट की समस्या थी इनको, तो किस तरह से आपके पास पहुंचे और जब आपके पास आए क्या कंडीशन थी इनकी? ऋचा जी, गैस एक छोटी सी ऐसी बीमारी है जो आदमी को बहुत बुरी तरह से तोड़ देती है। आदमी खाने पीने से लाचार हो जाता है और पेट जब साफ ना हो तब ये दिक्कत बहुत ज़्यादा बनती है। वातादिक त्रय दोष से रुद्ध श्रोत जल स्वेद यानी कि पसीना, प्रकुपित प्राण अपान हो, अष्ट उदर रकबेद, अग्नि मांद तंद्रा जलन, वात और मलरुद्ध, सूजन दुर्बलता बढ़े, उदर रोग यह बुद्ध। पसीना ना निकले, फिजिकल वर्क ना हो, कब्ज हो, अग्नि हमारे शरीर की मंद पड़ गई हो, तब इस प्रकार की दिक्कत आने लगती है। और अक्सर लोग अपने काम में या सुबह लेडीज अक्सर नाश्ते में, बच्चों के काम में इतनी इन्वॉल्व हो जाती हैं कि कई बार ये अधारणीय वेग होते हैं जिनको रोकना नहीं चाहिए। लैट्रिन आ रही है, नहीं कर पा रहे, पेशाब आ रहा है, नहीं कर पा रहे, छींक या जिम्हाई आ रही है, नहीं करा, या गैस पास होने को कई बार लोग रोक लेते हैं, तब भी ये दिक्कत बन जाती है। इनको रोकना नहीं चाहिए। अक्सर रोकने से इस प्रकार की दिक्कत बन जाती है। हम अपनी फार्मेसी में कुछ दवाई ऐसे बनाते हैं जो पेट के लिए किसी चमत्कार से कम नहीं है, जैसे सिम्बा सुरसा रोहिणी सोना मुखी समान। सिम्बा यानी कि सौंठ, सुरसा यानी कि सौंफ, रोहिणी हरड़, सोनामुखी स्वर्णपत्री सनाए, सीता स्निग्ध बीज युक्त हेमत्रय, शीतल नीर अनुपान। सीता यानी कि मिश्री और स्निग्ध बीज यानी कि इसबगोल की भूसी, इसके द्वारा युक्त यह प्रवाही कारचूर्ण पेट के लिए अमृत तुल्य है। इसमें इसबगोल की भूसी होने के कारण ये कब्ज में भी और दस्त में भी, आमातिसार में बहुत अच्छा कार्य करता है। प्रवाही कारचूर्ण के लिए मैं जितना कहूँ उतना कम। सुखी प्रवाही का हर चूर्ण की मात्रा माशा सात यानी कि 1 चम्मच, उष्ण पीत सह सर्वदा, कब्ज मुक्ति साक्षात। यदि इसको हम गुनगुने पानी से या दूध के साथ नियमित रूप से सेवन करते रहें तो पेट से कब्ज दूर होती है, गैस इत्यादि में भी बहुत लाभ मिलता है। दूसरा, चाय हमको कम से कम सेवन करनी चाहिए। लोग अनाप शनाप चाय सेवन करते हैं, कोई पड़ोसी आ गया, रिश्तेदार आ गया, कहीं चले गए, या बिना मतलब ही चाय कम सेवन बहुत ज़्यादा प्रयोग करें, तब भी हमको इस प्रकार की दिक्कत आती है। ऐसे लोगों के लिए हम एक चाय बनाते हैं डाइजेस्टिव टी, जो कि सिर्फ हर्बल टी है और पेट के लिए बहुत ज़्यादा अमृत तुल्य है। इसके अंदर
हरड़, बहेड़ा, आंवला यानी कि त्रिफला। त्रिफला करे सबका भला। सौंफ, यवानी अजवाइन, तुलसी, आज्ञा घास, मिंट और सनाए द्वारा यह चाय निर्मित है। हमारी पाचन क्रिया को व्यवस्थित करती है। अग्नि मंद पड़ रही हो, पेट साफ ना होता हो या गैस बहुत ज़्यादा बनती हो, उस तरह के लोगों के लिए यह बहुत ही अच्छी है। मैंने इनको एक प्रयोग में दी। 2-2 चम्मच दिन में 2 बार पानी में पकाकर सेवन करने से पेट में इनको बहुत लाभ मिला। मैं अक्सर त्रिफले का बहुत प्रयोग कराता हूँ। त्रिफला यानी कि त्रिफल, हरड़, बहेड़ा और आंवला। त्रिफला करे सबका भला। और त्रिफले का सेवन शरीर के लिए बहुत लाभदायक है। इसके लिए हमने बताया भी था कि जो आदमी 11 साल तक नियमित रूप से त्रिफले का सेवन करे तो उसकी वाक सिद्धि होती है। इस खाने में थोड़ा लोगों को दिक्कत होती है, उसके लिए हम इसके घनसत्व की गोली बनाते हैं। यानी कि त्रिफला लिया, उसको पानी में उबाला, छाना, उस पानी को वेपराइज किया और जो नीचे घनसत्व बचा उसको कहते हैं त्रिफला घन। और इनको मैंने 4-4 गोली नियमित रूप से दिन में 2 बार सेवन करने को कहा। इनको इन छोटे से प्रयोग से, प्रवाहिकार से, त्रिफला घन से बहुत लाभ मिला और डाइजेस्टिव टी के सेवन से भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल स्वस्थ और गैर कब्ज इनसे मुक्ति पा चुकी है।